नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरा और एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज मेरे पास एक इंटेक्स कंपनी का होम थिएटर रिपेयर होने का आया है। दोस्तों इसका अंदर प्रॉब्लम है दोस्तों, जो इसके अंदर जो हमारा इनबिल्ट जो हमारा सबवूफर होता है, जो हमारा बेस जो हमारा देता है, तो वही हमारा काम कर रहा है। और दोस्तों जो इस तरह का जो स्पीकर होता है दोस्तों, जो ए बना जो हमारा चैनल होता है, तो ए बना चैनल के अंदर दोस्तों एक जो हमारा चैनल होता है, एक चैनल के साथ हमारा जो स्पीकर बजता है, मगर बहुत ही हमारा स्लो आवाज़ करता है। और जो हमारा साइड होता है, एल साइड के अंदर दोस्तों हमारा एकदम जीरो जो हमारा ऑडियो आउटपुट करते हैं। दोस्तों चलिए दोस्तों, इसको सबसे पहले दोस्तों इंटेक्स का जो होम थिएटर होता है, किसी भी होम थिएटर का अंदर अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो आपको देखना होगा जो इसका जो आउटपुट जो आईसी होता है, जो हमारा 2030 जो नंबर का आईसी होता है, तो वही आईसी आपको चेक करना पड़ेगा। और चेक करने के बाद आपको जो ए वाला आईसी अगर सही है तो ठीक ही है, कुछ और भी काम करना पड़ेगा। अगर ठीक ठाक ही है तो जो हमारा जो मेन आईसी है, मेन आईसी को आपको चेंज करना पड़ेगा। तो दोस्तों चलिए इसको एक बार ऑन करके देख लेते हैं जो इसके अंदर हमारा प्रॉब्लम क्या आ रहा है। तो दोस्तों इसका जो होम थिएटर के साथ दोस्तों इसके मैंने लगा लिया हूँ, और दोस्तों जो हमारा ए वाला स्पीकर है, मैं इस स्पीकर लगा लिया हूँ। चलिए इसको एक बार ऑन करके एक बार देख लेते हैं। दोस्तों आप ध्यान से सुनिए। तो दोस्तों आपको मैंने दिखा दिया दोस्तों, जो हमारा ए वाला जो हमारा बेस का जो हमारा साउंड है, बेस का साउंड आ रहा है। और दोस्तों जो हमारा इस तरह का जो हमारा स्पीकर होता है, तो हम ए वाला स्पीकर के अंदर हमारा कोई भी साउंड हमारा आउटपुट नहीं कर रहे। दोस्तों इसके अंदर जो हमारा ए वाला पे जो हमारा 2030 जो हमारा आईसी जो हमारा लगा हुआ है, तो ए वाला आईसी को हम चेंज करेंगे, और चेंज करने के बाद आपको दिखा देंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसके अंदर जो हमारा वायर वगैरह जो हमारा सब कुछ लगा हुआ है, सबको मैं खोल लेता हूं, और खोलने के बाद आपको दिखा दूंगा। तो फाइनली दोस्तों इसके अंदर जो मैंने कनेक्शन वगैरह सब कुछ खोल लिया हूं दोस्तों। और दोस्तों इसके अंदर हमारा तीनों हमारा आईसी लगा होता है। दोस्तों जो ए वाला आईसी है, ए वाला आईसी हमारा बेस के लिए काम करता है, और जो वाला ए वाला एक आईसी और ए वाला एक आईसी है हमारा जो स्पीकर के लिए जो हमारा साउंड आउटपुट करते हैं, उसके लिए दोस्तों ए वाला आईसी दिया हुआ है। और दोस्तों जो हमारा ए वाला आईसी जो हमारा बेस पे लगा हुआ है, ए वाला आईसी हमारा सही है, इसके अंदर हमारा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों जो हमारा ए वाला आईसी और ए वाला आईसी हमारा अंदर से जो हमारा ख़राब हो चुका है, और इस वजह से दोस्तों जो हमारा इस तरह का जो हमारा स्पीकर का जो हमारा साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों चलिए ये दोनों आईसी को हम निकालेंगे, और निकालने के बाद दोस्तों तो जो हमारा ए वाला जो हमारा नया वाला आईसी होता है, जो हमारा 2030 जो हमारा आईसी होता है, और ए वाला आईसी को हम जो हमारा ख़राब हो चुका है, तो इसके जगह पे हम ए वाला जो हमारा आईसी हम यूज़ करेंगे। तो चलिए जो हमारा ये दोनों आईसी जो हमारा ख़राब हो चुका है, इस वाला को हम निकाल लेंगे, और उसके बाद जो हमारा नया वाला जो हमारा आईसी में लेकर आया हूँ, यही वाला को हम इंस्टॉल करेंगे। और इंस्टॉल करने के बाद आपको दिखा देंगे जो हमारा ए वाला जो हमारा सर्किट है, हमारा रिपेयर होता है क्या, और भी हमको काम करना पड़ेगा। तो चलिए इसको आईसी को मैं लगा लेता हूँ। तो फाइनली दोस्तों इसके अंदर जो हमारा पुराना वाला आईसी लगा हुआ था, तो ये पुराना वाला आईसी को मैं निकाल लिया हूँ। और दोस्तों जो इसके अंदर जो हमारा नया वाला आईसी है, और नया वाला आईसी को मैं इंस्टॉल कर दिया। दोस्तों आप देख सकते हैं जो मेरे पास जो ए वाला जो आईसी लगा हुआ था, और इसका नंबर है हमारा 2030 आईसी का इसका नंबर है। और चलिए दोस्तों इसको तो मैं लगा दिया हूँ, और इसके साथ साथ दोस्तों इसके अंदर जो हमारा वायरिंग वगैरह होता है, तो जो हमारा एसी कनेक्शन, स्पीकर जो हमारा सब कुछ कनेक्शन कर लेता हूँ, और करने के बाद आपको दिखा देता हूँ। तो फाइनली दोस्तों इसके अंदर मैं सब कुछ वायरिंग कर लिया हूँ। तो चलिए इसका ऑन करके देखेंगे जो हमारा होम थिएटर ये हमारा ठीक हो चुका है क्या, और भी हमको काम करना पड़ेगा। तो चलिए इसका जो हमारा स्पीकर का कनेक्शन कर लेता हूँ, और जो हमारा ऑक्स केबल होता है, ऑक्स केबल का मैं कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों इसके अंदर दोस्तों जो हमारा स्पीकर का कनेक्शन और ऑक्स केबल का मैं कनेक्शन कर लिया हूँ।
तो चलिए इसके ऊपर ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको दिखा दे दोस्तों, जो हमारा ए वाला जो हमारा स्पीकर जो हमारा लगा हुआ है, ये वाला जो स्पीकर हमारा काम नहीं कर रहा था, तो इस वजह से दोस्तों जो हमारा होम थिएटर का अंदर जो हमारा साउंड आईसी होता है, जो हमारा 20-30 आईसी होता है, वो वाला जो हम आईसी को चेंज किया, और चेंज करने के बाद दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया। दोस्तों जो हमारा ये वाला साउंड आईसी होता है, इस ये वाला आईसी को हमारा चेंज कर दिया। उसके साथ साथ दोस्तों जो इसके अंदर जो हमारा नो साउंड का जो हमारा प्रॉब्लम आ रहा था, उसका जो हमारा सब कुछ जो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। चैनल पे नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना इस तरह का वीडियो रोज पाने के लिए, और एक लाइक ज़रूर करना, क्योंकि मैं आपकी हेल्प करने की वजह से मैं इतना मेहनत करता हूँ। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।